ଶିମିଳିପାଳ ଜାତୀୟ ଉଦ୍ୟାନର ହୃଦୟରେ ଅଛି ଗୋଟେ ଏମିତି ଜାଗା ଯୋଉଠିକି ପ୍ରକୃତି ଆଉ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ମିଶିକି ବହିଥାଏ। ଦେବକୁଣ୍ଡ ଗୋଟେ ପ୍ରାକୃତିକ ଜଳକୁଣ୍ଡ ଯୋଉଠିକି ପାହାଡ଼ରୁ ବହି ଆସୁଥିବା ପାଣି ଏକାଠି ହୋଇଥାଏ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଖାଲି ଜଳକୁଣ୍ଡ ନୁହେଁ, ଜୀବନ୍ତ କିମ୍ବଦନ୍ତୀ, ରହସ୍ୟମୟ ଆଉ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ। ଏଇଠି ଦେବୀ ଅମ୍ବିକାଙ୍କ ପବିତ୍ର ମନ୍ଦିର ଅଛି, ଯାହାକୁ ଶକ୍ତିପୀଠ ମଧ୍ୟରୁ ଗୋଟିଏ ବୋଲି ବିଶ୍ୱାସ କରାଯାଏ। କିମ୍ବଦନ୍ତୀ ଅନୁସାରେ ଏଇଠି ଦେବତାମାନେ ଏହି କୁଣ୍ଡରେ ସ୍ନାନ କରିକି ମା ଅମ୍ବିକାଙ୍କୁ ପୂଜା କରୁଥିଲେ। ସେଇଥିପାଇଁ ଏହି ଜାଗାର ନାଁ ଦେବକୁଣ୍ଡ ରଖାଯାଇଛି। ଶାନ୍ତ ପରିବେଶ, ସବୁଜ ଜଙ୍ଗଲ ଆଉ ଜଳପ୍ରପାତର ଶାନ୍ତ ଶବ୍ଦ ଏକ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ପରିବେଶ ସୃଷ୍ଟି କରିଥାଏ, ଯାହା ପ୍ରକୃତି ପ୍ରେମୀ ଆଉ ଦିବ୍ୟ ସଂଯୋଗ ଖୋଜୁଥିବା ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ସ୍ୱର୍ଗ ହୋଇଥାଏ। ଆଜି ଆମେ ଏକ୍ସପ୍ଲୋର କରିବୁ ଦେବକୁଣ୍ଡ। ଆସନ୍ତୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି ନେଇକି ଯିବି ଶିମିଳିପାଳର ପ୍ରାକୃତିକ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟରେ ଭରପୁର ଥିବା ଦେବକୁଣ୍ଡକୁ। ପ୍ରାକୃତିକ ସୁନ୍ଦରତାରେ ଭରା ଆମ ମୟୂରଭଞ୍ଜ ଜିଲ୍ଲା ସବୁଜ ସୁନ୍ଦର ଶିମିଳିପାଳରେ ଭରି ରହିଛି ବହୁତ ସାରା ୱାଟରଫଲ୍ କିମ୍ବା ଜଳପ୍ରପାତ। ସେଇ ଭିତରୁ ଆଜି ଆମେ ଏକ୍ସପ୍ଲୋର କରିବାକୁ ଯାଉଛୁ ଦେବକୁଣ୍ଡ ୱାଟରଫଲ୍କୁ। ତ ଦେବକୁଣ୍ଡ ୱାଟରଫଲ୍ ଓଡ଼ିଶାର ମୟୂରଭଞ୍ଜ ଜିଲ୍ଲାର ଶିମିଳିପାଳ ଜାତୀୟ ଉଦ୍ୟାନର ହୃଦୟରେ ଅବସ୍ଥିତ। ଘଞ୍ଚ ଜଙ୍ଗଲ ଆଉ ପଥର ପାହାଡ଼ ଦ୍ୱାରା ଘେରି ରହିଥିବା ଏହି ଜଳପ୍ରପାତ, ଯାହା ପ୍ରକୃତି ପ୍ରେମୀ ଆଉ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ସାଧକମାନଙ୍କୁ ଆକର୍ଷିତ କରିଥାଏ। ଏହି ୱାଟରଫଲ୍ ଉଦଳାରୁ 25ରୁ 30 କିଲୋମିଟର, ସଦର ମହକୁମା ବାରିପଦାରୁ 70 କିଲୋମିଟର, ରାଇରଙ୍ଗପୁରରୁ 140 କିଲୋମିଟର, ବାଲେଶ୍ୱରରୁ 65 କିଲୋମିଟର, କେଉଁଝରରୁ 145 କିଲୋମିଟର, ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ 225 କିଲୋମିଟର, ଟାଟାନଗରରୁ 400 କିଲୋମିଟର ପ୍ଲସ୍, କୋଲକାତାରୁ 280 କିଲୋମିଟର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ ଆସିବାକୁ ପଡ଼ିଥାଏ। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଟ୍ରେନ୍ରେ ଆସୁଛନ୍ତି, ନିୟରେଷ୍ଟ ରେଲୱେ ଷ୍ଟେସନ ବାରିପଦା ଆଉ ବାଲେଶ୍ୱରରେ ଅଛି, ଆଉ ନିୟରେଷ୍ଟ ଏୟାରପୋର୍ଟ ଭୁବନେଶ୍ୱରରେ ଆଉ କୋଲକାତାରେ। ଆଉ ଗଲାବେଳେ ଏଇ ଛକରୁ ଖାଇବା ନେଇକି ବି ଯାଇପାରିବେ, ଉଦଳାରୁ ବି ନେଇପାରିବେ, ନହେଲେ ଦେବକୁଣ୍ଡ ୱାଟରଫଲ୍ର ଏଣ୍ଟ୍ରି ଗେଟ୍ରେ ବି ଖାଇବାକୁ ମିଳିଯାଏ। এই ছকରୁ ଦେବକୁଣ୍ଡ ୱାଟରଫଲ୍କୁ ରହିଲା 21 କିଲୋମିଟର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ, ଆଉ ଏଣ୍ଟ୍ରି ଗେଟ୍କୁ 16 କିଲୋମିଟର ଡିଷ୍ଟାନ୍ସ। এই এরিয়ারে নেটওয়ার্ক মিଳିଯାଏ, ତ ଗୁଗଲ ମ୍ୟାପ୍ ୟୁଜ୍ କରିକି ବି ଆସିପାରିବେ। ଆଉ ରାସ୍ତା ଜାଣିବା ପାଇଁ କିଛି କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହେବାର ନାହିଁ, ମଝିରେ ମଝିରେ ସାଇନେଜ୍ ବୋର୍ଡ ବି ଡିସପ୍ଲେ ହେଇଛି। रोड कंडीशन भी बढ़िया अच्छी, 2 व्हीलर्स कि 4 व्हीलर्स रे कि बस रे भी आसी परिबे। रोड जर्नी को एंजॉय करी करी आउ सबुज सुंदर भरा सामना रे थिबा पहाड़ को देखी देखी आमे आसी पहुंची जाइतिलु देवकुंड रे। आउ गेट रे एंट्री करबा पूर्वरु फास्ट टिकट काटिया को पड़ी थाई। अच्छा ठीक अच्छी, देवकुंड को जीवाई टिकेट प्राइस केते कौन रही फास्ट कही दउछि। तो एंट्री पाई पर हेड 20 टंका, बाइक पाई 20 टंका और बैटरी गाड़ी पाई 50 टंका। केवल 2 व्हीलर्स ही गेट रे एंट्री पाई अलाउ रही, तो बाइक पाई 20 टंका और बस हो कि 4 व्हीलर्स अलाउ नहीं, तो सेमाने पार्किंग प्लेस रे पार्किंग करिकी बैटरी वाला गाड़ी रे जाई परिवे। बैटरी वाला गाड़ी रे पर पर्सन 50 और देवकुंड एंट्री पाई 20 टंका, तो हेला 70 टंका पर हेड जो माने बैटरी गाड़ी रे जिवे। आउ जदि आपण माने देवकुंड को आसवार प्लान रखिचंती, जल्दी ही आसिया को ट्राई करंतु। टिकट बुकिंग स्टार्टिंग टाइम हैला 7 AM और क्लोज टाइम 3 PM। आउ एंट्री पाई इन टाइम जेमिति सकाळ 7टा रु आउ देवकुंड रु एग्जिट टाइम हैला संध्या 4टा। तो जो माने भी आसुचंती मने रखिकी 3टा पूर्व ही आसीबे, सबुदिन खोला रही थाई। एठी व्हीकल पार्किंग पाई पार्किंग प्लेस रही और पीवा पानी फैसिलिटी भी रही। एठी बहुत सारा दुकान कि होटल भी मिल जिवो, आपण माने एठी खाइकी भी जाई परिबे और पीवा पानी बोतल भी नहीं पारिबे। आउ थरे कहि दोछि, पीवा को पानी निश्चय नहीं कि जिवे, काहे कि ना आउ यार रीजन कहिबिनी। ट्रेकिंग आउ सीडी रे चलला परे निजे ही जानि परिबे। पिकनिक पाई गेट भितर अलाउ नहीं, गेट बाहर पिकनिक प्लेस रही, तो एठी परिवार सांग मानक सह आसी आराम रे पिकनिक करी एंजॉय करि परिबे।
এই गेट्रे एंट्री करने पूर्व आपण मैंने देखा पाइबे सेम टू सेम देवकुंड वाटरफॉल आउ अंबिका माँ मंदिर। आसतु बुलिबा जीवा सबुज सुंदर भरा सिमिलीपाल जंगल रो देवकुंड वाटरफॉल को। এই गेट्रे एंट्री कला 5 किलोमीटर जावाक पड़ो तापर पहुँची जीव देवकुंड वाटरफॉल रे। चार किलोमीटर बाइक राइडिंग आउ रेस्ट जो 1 किलोमीटर पाखापाखि ट्रेकिंग करने पड़ी थाए। आउ जो मैंने बैटेरी गाड़ी रे जाउछंती वाटरफॉल पाख जाई आराम रे पहुँची पारिबे। हाँ आउ गोटे कथा এই जंगल भितर मोबाइल नेटवर्क नथिबो तो प्रकृति को उपभोग करी करी झरणार कुड़ू कुड़ू शब्द आ पक्षी मानकर शब्द शुणी शुणी पहुँची जिवे। ये जो बाइक पार्किंग अच्छी से पूर्व ही बहुत लेडीज और जेंट्स को लैट्रिन टॉयलेट फैसिलिटी अच्छी पीवा पानी फैसिलिटी अच्छी। एक्चुअली रे जर्नी एठू स्टार्ट होता है। ये शुणा मिली था पक्षी मानकर शब्द बहुत बा झरणार शब्द और शांत परिवेश केवल शांति ही शांति जोटी की ए प्रकृति ही साथ दे थाए। हो आम ना बाइक पार्किंग कला चल चल जाऊँ केते बाट पड़ो से पहुँचला जना पड़ो 1 किलोमीटर कि 1.5 किलोमीटर से स्टेप भी काउंट करी आम सिक्यूरीटी मैडम तो कहते जे बेसी नहीं 400 मीटर 500 मीटर भितर ही पड़ज चलिए तो देखा जाऊ केते मीटर हो साइड रे जाइए आमर देवकुंड झरणा पानी गाँ साइड रे। जदि आपण मानकु भी नेचर जगार जंगल रे ट्रेकिंग करिया को भल लगे तो एटी को निश्चय थरे आसंतु। बेसी बाट भी नहीं बाइक पार्किंग रु पाखापाखि 1 किलोमीटर ट्रेकिंग करिया को पड़ी थाए। आउ जो माने बैटरी गाड़ी आसुचंती पाखापाखि वाटरफॉल पाख जाई पहुँची पारिबे। सिमिलीपाल रु बही आसुवा देव नदीर ए ब्रिज रु आपण माने देवकुंड वाटरफॉल आउ अंबिका माँ मंदिर भी देखिपारे। ये जो व्यू देखा जाए ना अलग ही गोटे भाइब मिली थाए। सबुज सुंदर परिवेश रे एठी चारियाडे देखिया मिली थाए सुंदर सुंदर प्रजापति प्रत्येक नेचर लवर्स मानकु एमिति जगह अट्रैक्शन करि थाए। बाइक पार्किंग रु 1 किलोमीटर ट्रेकिंग और ता सहित प्रकृति को उपभोग करी करी आपण माने आसी पहुंची जिवे देवकुंड वाटरफॉल रे। ओडिशार मयूरभंज जिलार सिमिलीपाल जातीय उद्यान हृदय रही देवकुंड वाटरफॉल। प्राकृतिक आकर्षण आउ आध्यात्मिक शांतिर एक चमत्कार मिश्रण घंचा जंगल आउ पथर पहाड़ द्वारा घेरी रही ए जलप्रपात धीरे धीरे एक शांत नीलकुंड में पड़ी थाए जहाँ एक शांतिपूर्ण परिवेश सृष्टि करिथाए जहाँ प्रकृति प्रेमी आउ आध्यात्मिक साधक मानकु आकर्षित करिथाए। এই জায়গাটি पवित्र आउ सतेज अनुभव करिथाए। जेतेबेले चारियाडे सबुज परिवेश हो जाए सेतेबेले वाटरफॉल आहुरी भी सुंदर देखा जाए। देवकुंड वाटरफॉल सबुज परिवेश रे घेरी रही जहाँ फल प्रकृति प्रेमी मानक पई गोटे फेवरेट प्लेस हो जाइछि। सिमिलीपाल बही आसुवा देव नदीर देवकुंड पर अच्छी कान्हाकुंड हळदीकुंड घृतकुंड अमृतकुंड वाटरफॉल। देवकुंड गोटे प्राकृतिक जड़कुंड जोठी की पहाड़ बही आसुवा पानी एकाठी होई थाए।
देवकुंड खाली गोटे प्राकृतिक जड़कुंड कि टूरिस्ट प्लेस नुहे, एटा गोटे प्राचीन शांत आउ शक्तिशाली अनुभव जगह। एठी देवी अंबिका पवित्र मंदिर अच्छी जहाँ शक्तिपीठ मध्यरु गोटे बोली विश्वास करा जाय। एटा गोटे जीवंत किंवदंती रहस्यमय आउ आध्यात्मिक। एटा गोटे एमिति जगह जोठी की प्रकृति आउ आध्यात्मिक मिसिकी बही थाए। माँ अंबिका मंदिर पर देवकुंड पर्यटन स्थली सुविदित। पुराण कथार रही एकदा ब्रह्मा पुओ दक्ष प्रजापति एक मर्यादा संपन्न यज्ञ आयोजन कले। से जगदेवाई समस्ते निमंत्रित होती, मात्र निज सान झील देवी सती आउ तांकर स्वामी प्रभु शिव को दक्ष प्रजापति हतादर कले। अपमान सही न पारी यज्ञकुंडर निआरे सती स्वदेहरे झास देलारू शिव क्रोधान्वित होई पत्नी को मर शरीर को धरी तांडव लीला कले, जहाद्वारा त्रिलोक यथा पाताल पृथ्वी और स्वर्गलोक ध्वंस हो जवार आशंका जन्मिला। बाध्य होई भगवान विष्णु सुदर्शन चक्र पेशिले। देवी सती शरीर 52 खंडरे विक्षिप्त होई धरापृष्ठरे पड़िला। तन्मध्यरु 51 खंड देवकुंड पाखरे पड़िला, जहाँकि देवी गोईठी और जनी थिला। देवी अंबिका उद्देश्य एठी गोटे मंदिर अच्छी जहाँ राजकुमार प्रफुल्ल चंद्र भंजदेव जड़े गवेषक और ब्रिटिश राज समय जड़े राजा थिले, जी कि देवकुंड रही यह जगह विषय गवेषणा करथिले और जलप्रपात उपरे शोइथिबा अवस्था देवी मूर्ति पाइथिले। देवकुंड नारू ही आपण माने जानी पारुथिबे देवता मानक कुंड। विश्वास करा जाय जे अतीत रे देवकुंड रे देवादेवी माने ए कुंडरे स्नान करुथिले। एटा हिंदू देवता मानकर प्रिय स्नान स्थल। देवकुंड वाटरफॉल घंचा जंगल भितर अच्छी, जहाँ यहाकू आहरी अधिक सुंदर करिथाय। एई पहाड़ को भीमासन पहाड़ कहा जाए, जोठी की बहुतवा झरणारू 5टी कुंड देखा मिलता है। भूदर कुंड, तैला कुंड, हरिद्रा कुंड, देवी कुंड आउ देवकुंड। एठी 5टी कुंड थिबारू याकू पंचकुंड कहा जाए। देवकुंड सेमानक मध्यरु गोटे गुरुत्वपूर्ण आउ ऐतिह्य स्थान। जदियो जलप्रपात बहुत उच्च नुहे, किंतु यार गभीर बहुत अच्छी 270 फुट। किंवदंती अनुसार एठी देवता माने एक कुंडरे स्नान करी माँ अंबिका को पूजा करुथिले। सेइथिपाई एई जगार ना देवकुंड रखा जायछि। जेमिति देवर माने देवता, कुंडर माने जलकुंड माने देवता मानकर स्नान कुंड। जदि आपण मानकु भी देवकुंड वाटरफॉल रो ऊपर साइड रू व्यू देखा इच्छा लगुछि आउ अंबिका मां को दर्शन करिया पई हेले ता पई आपण मानकु किछि बाट ट्रेकिंग करिया को पड़िबो। आपण माने जदि वाटरफॉल देखिदेले तापरे सीधा एई पाहाचरे डान साइड पाहाचरे जिवे ऊपर को, तापरे देवी मांकर दर्शन करदेबे। हो चलो तो एइठू आपण मानकर ट्रेकिंग स्टार्ट हे जिवो पाहाच पाहाचरे। तो एना गोटे पहाड़ चढ़ा, तापरे पुणी से ओह्लैवा, तापरे जाई देवी दर्शन मिल जिवो। मंदिर को जीवा रास्ता रे आपण मानकु वाटर स्ट्रीम देखिया को मिल जिवो। ट्रेकिंग करी जाऊ जाऊ से ठंडा ठंडा पानी रे क्रॉस करिकी गला बेले आहरी भी मजा लागि थाए। एते भी डिफिकल्ट नहीं ट्रेकिंग रास्ता, कहीं ना ऑलरेडी यही जगह पब्लिसिटी हो सारी आ समस्ते छोट छुआठू आरंभ करी वयस्क पर्यंत आराम रे एई पहाड़ को पूरा ऊपर को चढ़ी पारिबे बोली पाहाच बनै दिया जायछि। आ मझिरे मझिरे एमिति रेस्ट नहीं पानी पी पी भी जाई पारिबे। एमिति जीवा रास्ता रे जदि थकी जो बसी पड़ो टिके। तो जंगल को देखी कि केमती अनुभूति होछि। ए प्रकृति सत्य केते सुंदर आपण माने एठी को आसला पर ही फील करि परिबे। जाको ट्रेकिंग करिया को पसंद लागे नेचर्स लवर माने आ आध्यात्मिक भ्रमण करूथुवा जे कोनोसी व्यक्ति को पई एठी को निश्चय एक्सप्लोर करंतु। आमे वर्तमान पहुंची जाइछो देवकुंड रो जो ऊपरे मंदिर अछि मां अंबिका को मंदिर। चलंतु दर्शन करि आसबा। आपण मैंने भावुवे फैमिली के सह झील पिला सांगसाथी सह आसीपारे कि नहीं, ये जगह सेफ अच्छी कि नहीं। ये जगह पूरा सेफ अच्छी, समस्ते आसीपारे। एठी को आसिया को बेस्ट टाइम टू विजिट है वर्षर 12 मास जाक प्रकृति प्रेमी माने सिमिलपाल सुंदर आउ आकर्षण वाटरफॉल देवकुंड को देखा आसता। किंतु शीत ऋतु आरंभ हेउ हेउ ओडिशार विभिन्न जिल्लारू राज्य बाहर झारखंड बिहार आउ वेस्ट बेंगल रू टूरिस्ट मानक बेसी भिड़ देखा मिलता है। आपण मैंने एठी को जेबे भी आसबे सबु बेले भिड़ देखा पाइबे।
এই জায়গার ন্যাচুরাল ब्यूटी टूरिस्ट मानक आट्राक्शन करिथाय ता सहित এই জায়গাটি ओडिशार बेस्ट पिकनिक स्पॉट भाव में पॉपुलैरिटी पाई सारिछि। এই वाटरफॉल को किए पिकनिक पाई आसी थाय तो आउ किए नेचुरल ब्यूटी को देखिया को आसी थाय। एठी चारिटी मेला हेई थाय मकर मेला, बासंती पूजा, रज संक्रांति आउ दुर्गा पूजा। निजर व्यस्तबहुल जीवन टिके टाइम काढ़िकी निश्चय थरे आसी प्राकृतिक परिवेश को पाखरु आसी एंजॉय करंतु। एठी को जी भी थरे आसी पुणी आसिया को इच्छा होइथाय। आउ ये परिवेश को थरे देखिले आखि फेराई नेबा को इच्छा हुएनी। आउ ये प्राकृतिक सौंदर्य भरा सिमिलीपाल रे थिबा देवकुंड वाटरफॉल को केही भूली पारंती नाही। सेहिति पई टूरिस्ट माने थरे आसिले पुणी थरे निज निजर सांग साथी परिवारंक सह एठी को बुलिया को आसीथांती। आपण माने जदि देवकुंड को आसंती बुलिया को पृथ्वीमानिकाणी पहाड़ को भी जाई एक्सप्लोर करि परिबे। बेसी नाही एठू 4 किलोमीटर डिस्टेंस। आपण माने जदि मयूरभंज जिलार उदड़ा की कप्तिपदा को आसंती समी वृक्ष, कालो डैम, माछकांद्रा वाटरफॉल, सुनाई डैम आहुरी बहुत सारा टूरिज्म प्लेसेस अछि ता पई नियरेस्ट टाउन उदड़ा रे रही भी एक्सप्लोर करि परिबे। प्राकृतिक सौंदर्य, इतिहासर गौरव और जंगल रहस्य यही सबकिछि एकाथर देखा मिली थाए ओडिशार मयूरभंज जिले में। प्राचीन मंदिर, झरणा, पहाड़, प्राणी उद्यान सबुर मिश्रण होउछि एई मयूरभंज जिला। एठी प्रत्येक जगह रे लुचि रहिछि एक अलग कहानी। आम मयूरभंज जिले में एते सुंदर सुंदर नेचुराली टूरिज्म प्लेसेस अच्छी। निश्चय थरे आपण मैंने भी आसी एंजॉय करंतु नले वीडियो को देखी खुशी हुंतु। आउ जदि एठी को आसिया को इच्छा होछि तो निज निज ट्रैवल पार्टनर, ट्रैवल ग्रुप, निज फैमिली को शेयर करी निश्चय आसंतु। पुणी देखा हबो नेक्स्ट आउ गोटे जगह रे। आज पई रहउछि धन्यवाद।